मैं आपके लेके आया हूँ पास में जेबरॉन्स का जेब थंडर बीटी हेडफोन। तो चलिए फ्रेंड्स करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग, दिखाते हैं आपको इसका रिव्यू। जेबरॉन्स एक ऐसी कंपनी है जो काफी तेजी से ग्रो कर रही है, जो काफी कम प्राइस में काफी अच्छी क्वालिटी प्रोवाइड करती है। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स हमारे पास में जेबरॉनिक्स जेब थंडर बीटी हेडफोन्स। तो चलिए फ्रेंड्स करते इसको अनबॉक्स, दिखाते हैं अनबॉक्सिंग। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स इसमें आपको कुछ डिटेल्स दे रखी हैं। इसमें आपको ब्लूटूथ मिल जाता है फ्रेंड्स, ऑक्स केबल मिल जाती है, इसमें माइक्रो SD कार्ड भी ला सकते हैं। आपको इसमें FM मिलता है, कॉलिंग फीचर भी मिलता है, आपको इसमें मीडिया वॉल्यूम कंट्रोल भी मिलता है। आपको इसमें मीडिया कंट्रोल का मतलब होता है फ्रेंड्स बटन, इसमें आपको बटन ऑन ऑफ करने का पावर का बटन मिल जाएगा। इसमें आपको प्लेबैक जो टाइम दे रखा है वो दे रखा है 8 घंटे का। तो चलिए मैं इसके पीछे भी उसकी डिटेल्स दे रखी है। तो पीछे देखते हैं फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं फ्रेंड्स में पीछे फ्रेंड्स में दे रखा है आपको 4.2 का वर्जन मिलता है, ब्लूटूथ 10 मीटर की रेंज मिलती है आपको। इसमें जो चार्जिंग का टाइम दे रखा है वो दे रखा है फ्रेंड 2.5 घंटे का, और जो वीडियो प्ले टाइम है वो है 8 घंटे का, और स्टैंड बाय को आपको लगभग 200 घंटे मिलते हैं। आपका उसका वजन है वो है 140 ग्राम का। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स काफ़ी हल्का है। इसमें आपको MRP मेंशन नहीं की हुई है, लेकिन आपको इन अमेजोन 800 रुपये के आसपास का मिल जाएगा फ्रेंड्स। चलिए फ्रेंड्स करते हैं इसको अनबॉक्स। चलिए फ्रेंड्स करते हैं इसको अनबॉक्स। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स एक बॉक्स में आता है। चलिए फ्रेंड्स बॉक्स को ओपन करते हैं। हेडफोन रखते हैं साइड में, देखते हैं इसमें हमको क्या क्या प्रोडक्ट मिलते हैं। फ्रेंड्स सबसे पहले मिलता है आपको कुछ पेपर वर्क। इसमें आपको बता रखा है कैसे आपको चार्ज करना है, कैसे आपको ऑन करना है, सारे फीचर्स में दे रखे हैं। फ्रेंड्स आपको 2 कलर में अवेलेबल मिलता है, रेड कलर प्लस ब्लैक क्लासिक कलर। ठीक है फ्रेंड्स, ये दे रखी है हमको ऑक्स केबल। अगर आपका बैटरी डाउन हो जाती है तो आप उसको ऑक्स केबल के द्वारा सुन सकते हैं। चलिए उसको तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं बॉक्स में हमको और क्या मिलता है। हमको मिलती है इसमें चार्जिंग केबल फ्रेंड्स, हमें नॉर्मल चार्जिंग केबल है फ्रेंड्स, आपको अपने फ़ोन से भी चार्ज कर सकते हैं इसको। तो चलिए फ्रेंड्स इसको रखते हैं साइड में। हमको बॉक्स करना बस फ्रेंड्स इतना ही मिलता है। इसको रखते हैं साइड में बॉक्स को। देख सकते हैं फ्रेंड्स ये है हमारा ब्लैक कलर का स्पीकर। फ्रेंड्स उसकी जो आपको 1 साल की वारंटी मिलती है इन सर्विस सेंटर। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स काफ़ी अच्छा लग रहा है हमको ये लुक इसका। जेबरॉन्स की काफ़ी अच्छी ब्रांडिंग दे रखी है। ठीक है फ्रेंड्स, इसकी आपको परचेज लिंक है वो आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप आराम से परचेज कर सकते हैं। आप लोग सकते हैं फ्रेंड्स इसमें 2 कलर में आता है, एक आता है रेड कलर में, जो कि फ्रेंड्स डिब्बे को आपको मेंशन किया हुआ है। देख सकते हैं फ्रेंड्स रेड कलर भी काफ़ी इसका अच्छा लग रहा है। इसको भी रखते हैं साइड में। अब फ्रेंड्स करते हैं इसको ऑन। इसमें तो आपको देखते हैं ये है पावर ऑन बटन, ये आपके वॉल्यूम रॉकर देख सकते हैं, पावर अप बटन, पावर डाउन बटन। ठीक है फ्रेंड्स, ये आपको पॉज बीच में दे रखा पॉज करने के लिए। ये देखा फ्रेंड्स आप इसमें माइक्रो SD कार्ड लगा सकते हैं। आपको इसमें बीच में कुशन दे रखे हैं ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो, ऊपर भी कुशन दे रखे हैं ताकि आपको हेड में कोई प्रॉब्लम ना हो। चलिए फ्रेंड्स करते हैं इसको पावर ऑन। देख सकते हैं फ्रेंड्स हमारी पावर इसमें ऑन हो गई है। ठीक है फ्रेंड्स, अब इसको फ़ोन लाते हैं, फ़ोन पर करते हैं इसको सर्च। देख सकते हैं फ्रेंड्स ये है हमारा फ़ोन, इसको करते हैं हम सर्च। देख सकते हैं फ्रेंड्स ये आ रहा हमारा जेब थंडर, इसको करते हैं कनेक्ट। देख सकते हैं फ्रेंड्स जेब थंडर हमारा कनेक्ट हो रहा है, कनेक्ट हो चुका है। तो चलिए फ्रेंड्स बजा के देखते हैं कुछ सॉन्ग और चेक करते हैं इसकी कैसी है साउंड क्वालिटी। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स हमारा ये कनेक्ट हो चुका है। कनेक्ट होने की खासियत क्या है, कनेक्ट हो जाएगा तो आपको जो ब्लू कलर की लाइट दिख रही है वो आपकी प्रॉपर चलेगी। तो चलिए फ्रेंड्स बजाते हैं गाना और चेक करते हैं इसकी साउंड क्वालिटी। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स शायद आपको आवाज़ सुनाई दे रही होगी, साउंड क्वालिटी इसकी चेक कर सकते हैं आराम से। थोड़ा मुझे आगे बढ़ाते हैं। चलिए नेक्स्ट गाना बजाते हैं।
तो चलिए फ्रेंड्स गाना बंद करते हैं। आप मेरे को कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको उसकी साउंड क्वालिटी कैसे बेटर लगी। ठीक है फ्रेंड्स, फ़ोन रखते हैं साइड में, थोड़ा उसकी और बात कर लेते हैं फ्रेंड्स। इसमें आपको ऑक्स केबल के लिए ये दे रखा है फ्रेंड्स, आप इसमें ऑक्स केबल ला सकते हैं आराम से। ठीक है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं, आप इसको अपने हेड के हिसाब से सेट भी कर सकते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड्स, आप जितना चाहें उसे इतना बड़ा कर सकते हैं। आप आराम से इसमें आपके हेड आ जाएंगे फ्रेंड्स। ठीक है फ्रेंड्स, देख सकते हैं फ्रेंड्स, चारों तरफ से काफ़ी अच्छा लग रहा है। इसमें आपको छोटे छोटे 2 माइक दे रखे हैं, ताकि आपको एक बार रुकिए, आपको जूम करके दिखाता हूँ मैं। इसमें आपको 2 माइक दे रखे हैं, एक ये दे रखा फ्रेंड्स माइक, एक ही देखा मैं फ्रेंड्स माइक्स। ठीक है, ऑक्स के लिए, ये माइक के लिए, ताकि आप बात करें तो आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। ठीक है फ्रेंड्स, ये आपका कॉल उठाने के लिए भी है और पावर ऑन के लिए भी है। ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।